हेलो जी, गुड मॉर्निंग। आज की हमारे दिन की शुरुआत हुई है तोता कैप्चर करने से। मैं इतना भागते हुए डेस्परेट हो करके तोता कैप्चर करने इसलिए जा रही हूँ क्योंकि ये रोज़ हमारे घर आता है बिही खाने और मैं रोज़ कैप्चर करने के से रह जाती हूँ। आज ये आया है हमारे हाथ में। इसके बाद फिर हमने किया है अपना ब्रेकफ़ास्ट में आज थे चीले। चीले बनाने के बाद मैं लग गई हूँ टमाटर की चटनी बनाने। ये एक पिंटरेस्ट की रेसिपी थी जो मुझे काफ़ी फ़ैसिनेटिंग लगी थी। मुझे पर्सनली ऐसा लगता है ना कि खाना कितना भी सिंपल हो या फिर सब्ज़ी ख़राब हो गई हो, एक चीज़ है जो हर चीज़ को फिक्स कर सकता है, दैट इज़ टमाटर की चटनी। और हमारे चटनी बन कर के तैयार था। ये था हमारा आज का लंच, दाल भात विद टमाटर की चटनी। आज के लिए इतना ही। सी यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग। बाय बाय।